बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम पकौड़े बनाएंगे। इसके लिए जो चीज़ें इस्तेमाल होंगी वो ये है। मैंने पालक को धोकर काट लिया है और ये आलू को भी धोकर काट लिया है। ये प्याज है और ये ज़ीरा, ये साबुत धनिया, लेकिन इसको थोड़ा सा कूट लिया है। सुरख मिर्च है, ये नमक है, हस्बे ज़रूरत आप इस्तेमाल करेंगी। और ये बेकिंग सोडा है, बेकिंग पाउडर नहीं है, बेकिंग सोडा, बाइकार्बोनेट सोडा जो है। ये 2 कप्स मैंने बेसन के लिए हैं और हस्बे ज़रूरत पानी। अब हम सबसे पहले बेसन डालेंगे, उसके साथ प्याज, आलू, मैंने हाथों को अच्छी तरह पहले ही वॉश कर लिया है। और ये पालक डालेंगे। ये तो ज़्यादा हो गई, पालक ज़्यादा हो गई थी, थोड़ी सी मैंने निकाल ली है। ये सब मिर्चें, ज़ीरा, साबुत धनिया, नमक और बेकिंग सोडा। अब हम इनको पानी डालकर मिक्स करेंगे। हमने इसको अच्छी तरह मिक्स कर लिया है और इसको ज़्यादा आपने पतला नहीं करना। और इसको हम 15 मिनट के लिए रेस्ट करने देंगे, उसके बाद पकौड़े बनाते हैं। 15 मिनट्स हो चुके हैं। अब हम देखते हैं पकौड़े बनाने के लिए सामान, बेसन तैयार हो चुका है। अब हम फ्लेम को ऑन करते हैं और पकौड़े बनाते हैं। फ्लेम को हमने ऑन कर लिया है। अब जो ही हमारा ऑयल जो है गर्म होता है तो हम इसमें पकौड़े डालते हैं। तेल हमारा गर्म हो चुका है। अब हम पकौड़े डालेंगे। मैं तो स्पून के साथ डालती हूँ, आप हाथ से भी डाल सकते हैं। मुझे तो डालते हुए हाथों से डर लगता है। अब हम इनकी साइड चेंज करेंगे। पकौड़े हमारे बहुत अच्छी तरह ब्राउन हो चुके हैं। अब हम इनको बाहर निकालेंगे। हमारे पकौड़े बनकर तैयार हो चुके हैं। आप ये देखें कितने सॉफ्ट बने। और आप इनको चटनी के साथ खा सकते हैं, केचप के साथ भी। मेरे बच्चों को तो चटनी नहीं पसंद, केचप के साथ खाते हैं।